Hello students, in this question you are asked nature of oxides of V2O3 and CrO is. देखिए V2O3 में vanadium oxide में valency, the oxidation state of vanadium is 3 positive. In CrO the oxidation state of Cr it is 2 positive. So दोनों ही क्या है अपनी less ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो दोनों ही कैसे काम करेंगे, बेसिस की तरह. जितना ज्यादा पॉजिटिव ऑक्सीडेशन नंबर होता चला जाता है उतना ज्यादा एसिडिक कैरेक्टर आ जाता है. अगर मान लीजिए कि मिडिल रेंज में ऑक्सीडेशन नंबर, सो द कंपाउंड कैन बिहेव एज एम्फोटेरिक ऑक्साइड. बट यहाँ पे क्योंकि द ऑक्सीडेशन नंबर्स आर वेरी इन द लोअर side, so therefore these compounds will act as both basic. So the answer is basic and basic. Thank you.